अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त मौजूद हूँ मैं दरिया रावी के किनारे कामरान की बारादरी के पास, और आप इस वक्त देख सकते हैं कि पानी का बहाव जो है वो मुसलसल जो है वो बढ़ता जा रहा है, तेज़ होता जा रहा है, और पानी की सतह भी मुसलसल जो है उसमें इजाफा होता जा रहा है। और इस बार जो है ये सीरियसली फ्लड का जो है वो ख़तरा बढ़ चुका है। कुछ दोस्त जो है, मैंने वीडियो लगाई थी तो कुछ दोस्त कह रहे थे कि कोई सीन नहीं है, लेकिन भाई इस दफ़ा जो है फ्लड को सीरियस ले रहे हैं और वाकई सैलाब का ख़तरा जो है वो बढ़ चुका है।